हाय गाइज दोस्तों, मैं अभी फ़िलहाल उदयपुर पंचायत के ग्राम सेवक मिस्टर क्या नाम सर? बलदेव सर आपको कुछ प्रॉब्लम था और मैंने एक प्रोडक्ट आपको मुहैया कराया था वेल्सियोर न्यूट्रोवेल जी। अभी सडनली सर कितना दिन हुआ इसे यूज करते हुए सर? इसका अभी 5 दिन हुआ है, 1 सप्ताह नहीं हुआ है सर। 5 दिन अभी लगभग हुए आपको। सर आपकी क्या समस्या थी सर इसमें? समस्या हमारा कफ की समस्या था। ठंडा में हम लोग थोड़ा सांस लेने में प्रॉब्लम क्रिएट होता था। और भी कुछ उसी से हमारा ठंडा में वही कफ का और गैस भी बता रहे थे। गैस भी। हाँ, तो अभी ये दोनों इसके यूज करने से 5 दिन अभी यूज किए हैं। 5 दिन यूज किया, अभी कैसा फील हो रहा है सर? अभी हमको तो लग रहा है कि 5 दिन में ही थोड़ा आराम है, तो इसके बाद हल्का फुल्का आराम आपको फील हो रहा है। तो सर लोगों को कुछ मैसेज देना चाहते हैं इस प्रोडक्ट को लेकर के? लोगों को यूज करना चाहिए? लोगों को हम यही बताएंगे कि अभी तो हमको जहाँ तक है कि हमको ठीक लग रहा है जी हाँ, उसके बाद और बढ़िया हो सकता है, होगा ही। बिल्कुल बिल्कुल। इसलिए हम इसका खराब नहीं बोलेंगे। बहुत सारा डॉक्टर को भी हम दिखाएं, होम्योपैथिक भी चलाएं, लेकिन अभी तो फिलहाल ये काम कर रहा है। सर ये आपकी जो समस्या बताई, आपका गैस हो रहा है और जलन हो रहा है, ये कितना समय से पुराना था सर? ये अभी हाँ, ये मेरा करीब लगातार ही चल रहा था 5-2-4 साल से। 2-4 साल से पुराना था ये। और लगभग कितना रुपए खर्च कर चुके सर उसमें? हम ज़्यादा गैस का दवा तो नहीं खाते थे, सोचते थे कि अपने ही से मैंने कुछ करेंगे, करेंगे इलाज उस तरह से नहीं। अपने गैस का दवा हम नहीं खाते थे। तो मैंने सोचते थे खान पान में सुधार करेंगे। अच्छा, लेकिन सुधारता नहीं। गैस का आप क्या दिखाएंगे? डॉक्टर भी बोलते थे गैस का कुछ नहीं, आप बढ़िया खाइए, सलाद खाइए, ये सब खाइए। लेकिन आज की डेट में वो अवेलेबल नहीं होता। अभी कहाँ है उतना, हम लोग पास फुर्सत नहीं, समय पर खा नहीं पाते हैं जी, इसलिए हम लोग का ये सब होता है। इस प्रोडक्ट को लोगों को क्या मैसेज देना चाहिए? यूज करना चाहिए लोगों को? हम यही कहेंगे कि ये मेरे तरफ से एकदम 100% ठीक है। उसके बाद आप लोग भी यूज कर सकते हैं। बिल्कुल। थैंक यू, धन्यवाद।